अगली बार छींक रोकने से पहले ये वीडियो जरूर देख लेना। दरअसल जब हमें छींक आती है तो इससे पहले हमारी छाती और सर पे बहुत ज्यादा प्रेशर बढ़ जाता है, ताकि हमारी नाक में मौजूद डस्ट पार्टिकल्स वगैरह इस प्रेशर के साथ बाहर निकल सकें। लेकिन अगर आप छींक रोकने की कोशिश करते हैं तो ये बढ़ा हुआ प्रेशर अंदर ही रह जाता है, जिससे कभी कभार छोटी मोटी परेशानी जैसे कान के पर्दे फटना, गले में सोराख, फेफड़े को लैब होना और आंख और नाक की नसें फटना वगैरह हो सकती हैं। इसीलिए कभी भी छींक को रोकना नहीं चाहिए, बल्कि इसके आने के बाद कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। आपको भी इस तरह के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स में दिलचस्पी है तो एमआरएफ नॉलेज को सब्सक्राइब करें।